नहीं आई खात गाड़ी की इंजन का वायर नहीं खोले हम लोग, देखो वायर नहीं, ठीक है। इसके बाद इसको यहाँ से लगाएंगे, गाड़ी को देखा ना पूरा छोटा मोटा टायर नहीं भाई, कारी का टायर है। लगे लगे इसको लगता है। कैसे पंचर बनाते हैं, कैसे बनाते हैं हमारे भैया। ये भाई का गाड़ी है, दिखा दो इनको। तो भाई का भाई गाड़ी पंचर बार बार हो रहा है, बताइए सर। अरे यार ठीक से बनाया यार, बार बार होता है पंचर। 2-3 बार कहाँ बनवाए सर आप पंचर? अरे बनवाया था नगरी में। अच्छे से नहीं बनाया? अरे वो तो मार देता है ना पूरा। रखता है यार। अरे नहीं है भाई, पाव हिस्सा है वो। देख लेना धान वही कागुर करा। कहाँ कहाँ जा सकते हो? कैमरा उधर ऊपर रास्ता में पूछ ले कर कोई सीजी कंपनी 20 रुपया ले लो। इतना बड़ा खीला लगा था इसमें। कैसे करा ना मैंने बाजार पे यार तक बात से ना खीला डर क्या है आर पार खीले को पूरा छेदा कर दिया आर पार का। इधर बना दिया, अगला इधर बनाने के लिए भूल गया, इधर छोड़ दिया। इसको गरम पंचर बनाना पड़ेगा। अचानक कहीं काम देखते 1 मिनट रुक।